हेलो स्टूडेंट्स, तो आज मैं आपको डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाने वाला हूं कि आप हार्ट के अस्कल्टेटरी पॉइंट्स कहां कैसे लोकेट कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले हमारे पास एओर्टिक पॉइंट है। एओर्टिक पॉइंट को लोकेट करने के लिए आप सबसे पहले स्टर्नल नॉच, जो स्टर्नम की नॉच है यहाँ, इसको फील कीजिए। उसके बाद आप सेकंड इंटरकोस्टल में जाएंगे, तो उसके नीचे फर्स्ट इंटरकोस्टल है, दिस इज सेकंड इंटरकोस्टल। तो राइट साइड ऑफ द स्टर्नम इन द सेकंड इंटरकोस्टल आपको एओर्टिक पॉइंट देखने के लिए मिलेगा। इसके जस्ट अपोजिट में आप जब जाएंगे तो वहां पे आपको लेफ्ट टू द स्टर्नम एंड सेकंड इंटरकोस्टल में पल्मोनिक पॉइंट देखने के लिए मिलेगा। उसके बाद थर्ड जो पॉइंट आपका है वो अब्स पॉइंट है। तो अब्स पॉइंट जहां पे पल्मोनिक पॉइंट है उससे जस्ट एक इंटरकोस्टल नीचे, मींस इन द लेफ्ट साइड थर्ड इंटरकोस्टल में आप अब्स पॉइंट को लोकेट कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास ट्राइकस्पिड, अगर आपको देखना है ट्राइकस्पिड पॉइंट देखना है तो अप्स पॉइंट से जस्ट नीचे एक और इंटरकोस्टल में, मींस लेफ्ट साइड फोर्थ इंटरकोस्टल में आप ट्राइकस्पिड पॉइंट को स्ट्रेट कर सकते हैं। एंड लास्ट वन इज मिट्रल। मिट्रल को आप कहाँ लोकेट करेंगे? ये जो क्लेविकल है, ये मिड क्लेविकुलर लाइन से आप सीधे सीधे नीचे आएंगे जब, तो बिलो द निपल या फिफ्थ इंटरकोस्टल में आप मिट्रल पॉइंट को अस्कल्टेट कर सकते हैं। ये आप इस हिसाब से आप 5 के 5 जो अस्कल्टेटरी पॉइंट्स हैं उनको आप लोकेट कर सकते हैं। अब मैं आपको बाय द यूजिंग स्टेथोस्कोप अस्कल्टेट करके बताऊंगा कि कहाँ पे कौन सी साउंड आपको किस वे में आपको सुनाई देगी। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले आप स्टेथो लगाइए। जैसा कि हमने देखा, कार्डियक नॉच से फर्स्ट इंटरकोस्टल एंड दिस इज सेकंड इंटरकोस्टल। तो यहाँ पे आप डायाफ्राम, अगर आपको नॉर्मल हार्ट की साउंड सुननी है, नॉट मर्मर्स, नॉर्मल हार्ट साउंड सुननी है, तो आप यूज करेंगे इसके डायाफ्राम पार्ट का। तो आप इस डायाफ्राम को यहाँ पे प्लेस करेंगे एंड आई कैन हियर लब डब लब डब लब डब। बट यहाँ पे जो लब डब है उसमें से मुझे जो डब साउंड है, मीन्स F2, इट इज लाउडर बिकॉज इट इज एओर्टिक वॉल क्लोजिंग। नेक्स्ट, अगर मैं पल्मोनिक वॉल अस्कल्टेट करने जाऊंगा तो यहां से जस्ट अपोजिट में इसको प्लेस करेंगे एंड आई कैन हियर लब डब एंड डब वन इज louder because it's also F2 sound, which is pulmonic wall closure. Next, I will go for the Ubbs point just below the pulmonic one in the third intercostal left side. This here. Here I can also hear lub dub, and it is a midway between the base of the heart and the apex of the heart. So S1 is equal to F2 at the Ubbs point. Next, for tricuspid, I will go one intercostal below here. I can hear S1, S2 means lub dub, but here lub is more louder than dub. That means S1 is greater than F2. और लास्ट, अगर मैं mitral के लिए जाऊंगा तो ये मिड क्लेविकुलर बिलो द निपल फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस, यहाँ पे भी मुझे सुनाई दे रही है लब डब। और इसमें भी जो है S1 इज ग्रेटर देन F2, और यहाँ पे जो S1 है वो और ज्यादा लाउडर सुनाई दे रही है, क्योंकि हम इसको क्या बोलते हैं, PMI इज पॉइंट ऑफ मैक्सिमम इम्पल्स। तो ऐसे करके हमने हार्ट की साउंड्स को हम कैसे अस्कल्टेट कर सकते हैं। आई थिंक आप लोगों को एक आइडिया आया होगा। इसको यूज करने के लिए आप एक निमोनिक याद रख सकते हैं, ऑल पीपल इंजॉय टाइम मैगजीन। All people enjoyed Time magazine, मतलब A for aortic, then pulmonic, then Ubbs, then tricuspid, and last one is mitral. So I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा और काफ़ी यूजफुल रहेगा आपके लिए। सो प्लीज़ अगर आपको कुछ समझ में आया, इससे कुछ आपको हेल्प मिले, तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच।